हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल रियल नुस्खे में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक नुस्खा बताने वाली हूँ जिससे आप अपनी लगातार हो रही खांसी, गले में इन्फेक्शन है, गले में सूजन है दोस्तों, खाने पीने में या फिर कुछ भी निगलने में आपको काफी ज्यादा दिक्कत हो रही है, तो आप इस सब से छुटकारा पालेंगे सिर्फ 2 मिनट में। आपको ये नुस्खा करना है और अपनी खांसी, बलगम को बाहर निकालना है। तो प्यारे दोस्तों, आपको इस नुस्खे को अपने बूढ़े, बच्चे, बुजुर्ग और नौजवान सभी के लिए ये आप यूज कर सकते हैं। वो मैं आपको तरीका इसमें बताऊंगी। बहुत ही सिंपल रेमेडी है। प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही आप कमेंट भी करिएगा। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले इसमें लेना है 1 गिलास पानी। आपको पानी सादा नहीं लेना है, आपको कोई भी बर्तन ले लेना है और इसमें आप ये 1 गिलास पानी डालेंगे और आपको ये पानी हल्का सा करना है गुनगुना। तो चलिए हम इसको गुनगुना कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, हम पानी को गुनगुना होने के लिए रख दिया है और आपको इसे हल्का सा गुनगुना करना है, ज्यादा गर्म नहीं करना है। जैसे आप गरम गरम चाय पीते हैं, आप उतना ही गुनगुना कीजिए, यानी कि जितना आप सह सकते हैं गरम। आपका बच्चा जितना गरम पी सकता है आप उतना गरम कर लीजिए। मैं ज्यादा नहीं कह रही हूँ कि आप इसको बिल्कुल अच्छी तरह से खौला लीजिए, नहीं तो आपकी जुबान जो है वो जल जाएगी, गले में इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो प्यारे दोस्तों, आप इस नुस्खे को जरूर ट्राई कीजिएगा। हमारा पानी गर्म हो चुका है। तो फ्रेंड्स, हम इस पानी को अपने गिलास में निकाल लेते हैं और आपको इसमें क्या यूज करना है, बहुत ही सिंपल रेमेडी है। आप इसको जरूर शेयर कीजिएगा और इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, ये है हल्दी। हल्दी बहुत गर्म होती है और इसकी हमें 1 चुटकी लेनी है और 1 चुटकी इस पानी में डाल देना है। सिर्फ आपको 1 चुटकी लेना है, आप ज्यादा नहीं ले सकते, क्योंकि ये बहुत गर्म होती है और ये हमारी जो गले में इन्फेक्शन होता है और जो हमारे गले में टॉन्सिल होते हैं दोस्तों, सूजन होती है, खाने पीने में दिक्कत होती है और आपको खांसी आ रही है, तो उस सब का ये रामबाण इलाज है। तो चलिए, अब आप इसमें आपको दूसरी चीज क्या डालनी है। दूसरी चीज आपको लेना है नमक। ये है सादा नमक, जो आप खाने में इस्तेमाल करते हैं, ये वही नमक है। हमें 3 चुटकी हमें लेना है नमक। हमने 1 चुटकी लिया है हल्दी और 3 चुटकी लेंगे नमक और इसको अब अच्छी तरह से घोल लेंगे। हमें इसको अच्छी तरह से घोल लेना है। अब ये हमारी रेमेडी जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब आपको इसको क्या करना है, आपको इससे करना है गलाले। और दोस्तों, आप इस वीडियो को जरा ध्यान से सुनिए। मैं इसमें बता रही हूँ कि अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो वो प्रेग्नेंट लेडी जो है वो इसमें हल्दी ना डाले, क्योंकि हल्दी जो है इसकी तासीर जो है बहुत ज्यादा गर्म होती है, ये आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है। लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो दोस्तों आप इसमें हल्दी जरूर डालिए। ये आपके 1 से 2 घंटे में गले में सूजन, खांसी को दूर भगाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आपको, आप सुबह शाम इससे गलाले कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।